देखते रहिए भाई, देखते रहिए, वीडियो को देखते रहिए। बिल्डर बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा बिल्डिंग मारता है भाई ये। आपको बस पोजीशन देखना है भाई, 6G पोजीशन में कैसे मारना है बिल्डिंग, कौन सा पोजीशन लेना है आपको, पहले यही जानकारी चाहिए, उसके बाद से आप बिल्डिंग मारेंगे तो सही रहेगा। जल्दी मारो, टाइम हो गया। ठीक है भाई, वीडियो बनाया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को आज दबा दीजिए, और कमेंट में कुछ भी पूछना है बताइए, मैं कमेंट का जवाब आपको बता दूंगा। कैसा वीडियो चाहिए मैं आपको वीडियो भी बना दूंगा। वीडियो को देखते रहें भाई, वीडियो को देखते रहें। पोजीशन देखिए भाई, 6G आर्क बिल्डिंग। देखिए भाई, खड़ा होकर बिल्डिंग मारना पड़ेगा आपको, देखते रहिए भाई। ऐसे आपको पोजीशन में खड़ा हो जाना है, नीचे बैठना है, फिर उसके बाद से जैसे जैसे बिल्डिंग ऊपर आएगा वैसे आपको उठना है। ये बोले नो मरी तो सुन लो ग्राइंडिंग मशीन दे ग्राइंडिंग मारिए, ग्राइंडिंग मारिए। इटका कंटे स्मॉल कीड़ा भोगने के बाद भाई आपको ग्राइंडिंग मारना पड़ेगा, लाइन मारना पड़ेगा। देखिए भाई साहब मार रहे हैं ग्राइंडिंग। कर रहे हैं, थोड़ा सा कॉन्टेक्ट कर लीजिए। ऐसे ही लाइन मारना है भाई आपको। करंट देखिए भाई, करंट इतना चाहिए आपको। पावर सही नहीं है भाई, थोड़ा मशीन थोड़ा गड़बड़ है। और बढ़ाइए, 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 और बढ़ाइए भाई, और बढ़ाइए। చెప్తాను మళ్ళీ మీద బాగా
बम्बई मिठाई बासमती मजर फिल बड़ा गट्टी नंबर సర్వీస్ చేస్తే కొంచెం అలాంటివి మారుస్తే ఏంటనే సార్ రెండులో ఒకటే రెండు కూడా रूट చేయలేక బాబు అదర మళ్ళీ మొక్కోసారా और कांटेक्ट करना चाहते हैं भाई तो इस नंबर पे है, कांटेक्ट कर दीजिए। भीमा राव और गणेश सर, यहाँ पर 2 नंबर है, आपको कांटेक्ट करना है। अगर बात नहीं करना है, बात करके आप आ जाइए। श्री दुर्गा गणपति इंस्टीट्यूट, हाँ, श्री दुर्गा गणपति इंस्टीट्यूट है। बहुत अच्छा काम ये लोग सिखाते हैं। सर इधर है, काम बहुत अच्छा सिखाते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आ जाइए। एक सर इधर है, देखिए दोनों भाई हैं लोग, बहुत अच्छा काम सिखाते हैं भाई। देखिए सर बहुत अच्छा काम सिखाते हैं, दोनों भाई हैं ये लोग, देखिए। हाँ, ये श्री दुर्गा गणपति इंस्टीट्यूट है। नंबर देखिए, भीमा राव गणेश सर, इस नंबर पर कांटेक्ट कीजिए और आ जाइए। అంటే ఇది 400 నుండి మేము ఇక్కడ ఆల్రెడీ ఇక్కడికి వచ్చేస్తే ఈ 20-30 ఎక్కడ చూపించాలి తెలుసా? ఇక్కడికి 20-30 చూపించాలి, ఓకేనా? మీ అమ్మ పిండి తింపాను దోస్తు। ठीक है भाई, मेरा केपिंग हो गया फाइनल 6 इंच आर्क वेल्डिंग। ओके भाई, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।